क्या रेगिस्तान की रेत के नीचे कोई जादुई रहस्य छिपा है? एक छोटा बच्चा रोज ऊंट के साथ रेगिस्तान में खेला करता था। एक दिन भयंकर तूफान आया और उसे रेत में आधा दबा एक रहस्यमयी सींग मिला। जैसे ही उसने सींग उठाया, धरती कांप उठी और रेत फटकर एक विशाल पत्थर का शेर बाहर निकला। शेर ने गरज कर कहा, मैं इस रेगिस्तान का सोया हुआ रक्षक हूँ, तूने मुझे जगा दिया है। बच्चा कांपते हुए बोला, गाँव को पानी चाहिए। शेर ने मुंह खोला और उसमें से पानी बहने लगा। बच्चा खुशी से झूम उठा, लेकिन किसी ने लाइक और सब्सक्राइब